दोस्तों इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं ताऊ मार्केट में घूमने के लिए आए हुए थे। भाई उनके पीछे लग गया कुत्ता। भाई कुत्ते की हरकत काफ़ी खराब है और भाई साहब कुत्ता ताऊ से कुछ कहना चाह रहा लेकिन ताऊ समझ नहीं पा रहे। भाई मार मार के उसको भगा रहे हैं भाई। और मुझे लगता है ताऊ भी चलते फिरती कोकीन निकले भाई साहब। पिछले जन्म का अधूरा प्यार ताऊ आगे इन्हें मार्केट में मिला है ताऊ को, लेकिन ताऊ काफ़ी ज़्यादा परेशान दिख रहे हैं भाई। कुत्ता कह रहा है भाई ताऊ चला कहीं भी जाओ, पीछा नहीं छोड़ूंगा भाई साहब। इसको बोलते हैं पुराने जन्म का आशिक। इंसान धोखा दे सकता है लेकिन कुत्ता कभी नहीं धोखा दे सकता भाई। ताऊ जाए तो जाए कहाँ। ताऊ को लास्ट में अपनी जान बचाने के लिए ऑटो में बैठना पड़ा है, लेकिन भाई कुत्ते ने कह दिया है कि चले कहीं भी जाओ लेकिन आऊँगा तुम्हारे पीछे।